offering my most beloved salutations at the lotus feet of Divine Mother, Bhagwan Shri Sathya Sai Baba, on behalf of the management committee of the center and every single soul present here, I would like to extend a warm welcome to Professor Dr. Mohammad Hanif Khan Shastri Sahab. May we have a round of applause for him and also for his family who is here with us today evening. Professor has been with us for quite some time now, and he is going to speak to us on the topic Brotherhood of Humankind and Fatherhood of God. I am reminded of one of the discourse in 1983 during Ramzan when Bhagwan Baba said that whichever may be the religion, it lays emphasis on unity, purity and divinity on the strong pillars of love, tolerance and compassion. Taking forward today's proceedings, I would now request our state president, Shri Jatinder Chima Sahab, to please come upon the stage and welcome Dr. Sahab. Hum aapka tahe dil se shukrguzar karte hain ki aapne hamara nyota swikar kiya aur iske liye hum aapke sadaiv abhari rahenge. Om Shri Sai Ram. My most loving salutations at the lotus feet of Bhagwan Baba. A very warm welcome to all of you. With the permission of our chairman of the management committee, on behalf of the entire management committee, I welcome you all. You have read a brief profile of Professor Shastri behind the invite which has been sent to you. Let me just share with you a few snippets of his life. I would say a life which is dedicated to Bhagavad Gita. A life which is dedicated to the Puranas. A life which is dedicated to ancient Indian wisdom. Born in Sonbhadra district of Uttar Pradesh, in Dudhi Tehsil, right? Dr. Professor Hanif Khan Shastri ne 8th kaksha mein Bhagavad Gita ke 100 shlok kanthast kar liye the. Aur MA करने के लिए वो काशी विश्वविद्यालय में गए और उसके बाद कमेश्वर सिंह संस्कृत यूनिवर्सिटी दरभंगा में उन्होंने पीएचडी थीसिस लिखा ऑन गायत्री मंत्र महामंत्र गायत्री एंड द सुरा फात्या. दैट वाज द सब्जेक्ट ऑफ हिज पीएचडी थीसिस. And in the year 1994, when his book was released by the then President Shri Shankar Dayal Sharma, he already had the degree of Shastri, but the Honorable President in 1994, exact date is 24th of January 1994, bestowed upon him the title of Shastri. He asked him that from now on,
you should attach the word Shastri to your name. I have spent some time last year with Dr. Mohammad Hanif Khan Shastri ji, when I happened to travel with him to Prashanthi Nilayam for the multi-faith symposium that we did, which all of you may be aware of. His keynote speech there, if you could go on our website, it's all there, was one of the most prolific speeches ever given. A very, very warm welcome, Dr. Hanif Khan Shastri ji. May I request you to please come on the stage. Namo namaste stu sahasra kritvaha punascha bhuyohi namo namaste. Anand prakar se anand upkar karne wale prabhu malik maula. Main anant bar tere samne hi apna sar jhukata hu, tujhe naman karta hu. यह उसका हिंदी ट्रांसलेशन हुआ. मित्रों, आइए उसी मालिक से हम सब मिलकर एक दूसरे के लिए प्रार्थना करें. वह प्रभु हम सबों का हेल्थ, वेल्थ एंड कैरेक्टर सलामत रखे. अरबी भाषा में इसी बात को कहते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह. कितना खुश नसीब हैं हम सब लोग कि मालिक ने न जाने कितने उद्देश्य को दिमाग में रखकर इंसान के हैसियत से हम सबों को इस धरती पर भेजा है. इंसान मनुष्य, पहला मनुष्य जब प्रभु ने तैयार किया तो सारे फरिश्तों को कहा कि तुम सारे लोग मिलकर इसे सलाम करो. फरिश्तों ने, मालिक का हुक्म है, सब ने मिलकर उसे सलाम किया. इससे अंदाजा लगता है कि उन देवताओं से बढ़कर हम इंसानों की महिमा, इंसानों का मयार, इंसानों की परिधि सर्वोपरि रखा है प्रभु ने. और सच भी है, बहुत सारे ऐसे काम ऐसे हैं जो देवता लोग कर ही नहीं सकते. उनको एक सीमा में जितना बांधा गया है कि तुम यह काम करोगे, जैसे सूरज को कि तुम ऊपर रह करके धरती को सुख दोगे, इसी तरह से दुनिया में जितने भी देवी देवता हैं सबको हिस्सा बांटा गया है. उस निर्धारित हिस्से से तिल मात्र भी वो आगे पीछे नहीं हो सकते. लेकिन मनुष्य जो है वो सब कुछ कर सकता है और सब कुछ करने की उसे आज़ादी है. अच्छा करे तो भी, बुरा करे तो भी, परिणाम बाद में उसको भुगतना पड़ेगा जैसा जो करेगा. लेकिन वो जो कर रहा है उसमें उसको अपनी आज़ादी दी है परमात्मा ने. और उसका सर्वोत्तम कार्य जो है सेवा कार्य प्रभु ने निर्धारित किया. और यहाँ तक कहा कि सेवा कर्म परम धर्म देवा नाम अपि दुर्लभ, कि ये परम धर्म है सेवा कर्म, जो देवताओं के लिए भी दुर्लभ है. मनुष्य कैसे जीवन जिए कि अपना भी सुखमय जीवन जी सके और औरों के लिए भी वो सुखमय जीवन प्रदान करता रहे, अपने कर्तव्य से, अपनी सेवा भाव से, अपने सोच से. इस तरह से प्रभु ने स्वयं मानव जीवन जीने का एक शास्त्र तैयार किया. और वो शास्त्र विहीन जीवन जो है मनुष्य के लिए असुर जीवन माना गया है, राक्षसी जीवन माना गया है, मानवीय जीवन नहीं माना गया है. और
शास्त्रों में तो इतना तक कहा गया है कि अशास्त्र विहितम घोरम तप्यते ये तपोजना न स सिद्धिम आपनोति न सुखम न परमाम गति। अगर वो शास्त्र मैं शास्त्र युक्त जीवन जी रहा है तब तो इसका यह लोक भी स्वर्ग लोक सा है और सुखमय जीवन जिएगा भी और दूसरों को जीने भी देगा और अंत में वो परम गति को प्राप्त होगा, मोक्ष को प्राप्त होगा, परमात्मा के सन्निकट अपना परम स्थान बना लेगा ऐसा। और अगर वो शास्त्र विहीन जीवन जीता है तो मनुस्मृति में बात कही गई है कि अगर वो शास्त्र विहीन जीवन जीता है तो 21 तरह के नरकों का सामना उसे करना पड़ेगा, जो भगवत गीता के चौथे अध्याय के 87 से लेके 87 88 89 90 4 श्लोक में उसके विवरण दिए गए हैं। तामिश्रम मंदतामिश्रम महारौरौ रौरवौ नरकम काल सूत्रम च महानरकम एव च असी पत्रम बनम चैव लौहदारकम एव च, ऐसा करके 21 तरह के नरकों का उसमें वर्णन दिया गया है। ठीक उसी तरह से कुरान में भी उसी का वर्णन आता है कि अगर कोई शास्त्र विहीन जीवन जीने की तो बात अलग है, जो उसके लिए मानवीय जीवन जीने का जो सीमा निर्धारित कर दिया गया है, कर दी गई है, उससे जो अलग तिल मात्र भी आगे बढ़ता है तो निश्चित रूप से वो अपना नरक का सामना करने के लिए तैयार रहे। वो कुरान शरीफ के चौथे सूरह निसा के नाम से मालूम है, वो उसमें 14 नंबर का आयत है, वो मैं यसी अल्लाह व रसूलहु यतअद्दा हुदूदहु युदखिलहु नारन खालिदन फीहा, कि अगर वो जो हद बनाया जा गया है कि मानवीय जीवन इसी हद तक रहना चाहिए, उस हद को अगर जरा बराबर भी पार करने की कोशिश करता है तो निश्चित रूप से उसको जहन्नुम के नरक के आग में डाल दिया जाएगा और वो उसी में हमेशा हमेशा रहेगा। इस तरह के शास्त्र सम्मत बात भारतीय परंपरा में भी और कुरान में भी एक जैसी बातें कही गई हैं। मानव जीवन जीने का जो शास्त्र हमारे ऋषियों मुनियों ने प्रस्तुत किया है अपने समय समय पर, जैसे जैसे उनका समय आता गया और उसके हिसाब से उस परिधि के लिए, उस वातावरण के लिए, उस कालखंड के लिए जो बनाया, वो क्रमशः वेदों में निहित है। इसीलिए महाराज मनु कहते हैं कि वेदो अखिलो धर्म मूलम, कि दुनिया में जितने भी धर्म हैं वो सबका मूल वेद है, ऐसा कहते हैं। और वास्तव में मैंने खास तौर से सनातन धर्म और इस्लाम धर्म जो है उसको मैंने गहन अध्ययन करने के बाद देखा कि इस्लाम धर्म जो है सनातन धर्म ज्ञान से अलग है ही नहीं, मूल बातें वो सारी की सारी बातें वेदों की, कुरान में जो मूल बातें हैं। वैसे तो सामाजिक बातें दुनिया जैसे जैसे बदलती है वैसे वैसे सामाजिक परिधियां बदलती हैं, सामाजिक वातावरण बदलता है, सामाजिक खान पान रहन सहन सब अलग अलग बदलता है, लेकिन मूल तत्व ज्ञान जो है वो एक जैसा है और वो कभी नहीं बदला। वो सतयुग मानव पहला मानव जब स्वर्ग लोक से धरती पर आने लगा तो उसको स्वयंभू मनु कहा जाता है, और स्वयंभू मनु हिंदी संस्कृत में कहते हैं, और उसी को हजरत आदम आदि मानव कहा जाता है। तो
उनके जमाने से लेकर आज तक वह सनातन तत्व ज्ञान बिल्कुल ज्यों का त्यों है, चला आ रहा है और इससे हम लोग अनभिज्ञ हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी ने इसका इस पे एक बहुत अच्छा कटाक्ष किया है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस लिखा है, आप सभी लोग जानते हैं, ये बहुत हिंदी के महान कवियों में से इनकी गिनती होती है। तो रामचरितमानस में किष्किंधा सात कांड है, उसमें किष्किंधा कांड में इन्होंने वर्णन किया है, जब सीता जी को रावण हरण कर लिया है और श्री राम और लक्ष्मण सीधे मेरे जंगल जंगल गली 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 जंगल झाड़ी कहाँ कहाँ खोजते चल रहे हैं। ऐसी स्थिति में वो जंगलों में पहुँच जाते हैं, बरसात का मौसम आ गया है और बरसात के वजह से चारों तरफ हरियाली हरियाली हरियाली, इतना मनोरम छटाएं फैली हुई हैं कि देखकर मन आह्लादित हो जाता है। लेकिन जिन पगडंडियों से उन्हें जाना है, उन पगडंडियों के किनारे किनारे बड़े बड़े घास ऐसे जम गए हैं कि वो पगडंडियाँ दिखाई ही नहीं देती हैं। उसका चित्रण गोस्वामी जी ने इतना अच्छे ढंग से किया है कि हरित भूमि तृण संकुल दीच परत नहीं पंथ, हरित भूमि तृण संकुल दीठ परत नहीं पंथ, जिमी पाखंड विवाद ते लुप्त होत सदग्रंथ। इस तरह से वो भगवत गीता मेरे पास था, कहीं रख दिया हूं। इस तरह से हमारे जितने भी सदग्रंथ हैं, हम मानो मनुष्य जीवन से हटकर शैतान के जीवन जीने लग गए, हैवान के जीवन जीने लग गए, दरिंदों के जीवन जीने लग गए, और जो मूल तत्व ज्ञान हमारे लिए प्रभु की ओर से आया है, उसको हम अपने पाखंड और विवाद के कारण, अपने मनमानी के कारण, क्योंकि वो प्रभु ने आजाद हमें छोड़ा है, इसके कारण हमारे जो मूल तत्व ज्ञान के ग्रंथ हैं वो हमसे बिछुड़ते चले गए। और आज जो है भगवद गीता का एक इतना बड़ा ग्रंथ, ये संपूर्ण विश्व में जितने भी धर्म हैं उन सब का मूल तत्व इसमें विद्यमान है। हैरानी की बात है कि हम 95% भारत के लोग नहीं पढ़े हैं भगवद गीता। ये मैं दावे के साथ इसलिए कहता हूँ कि मैंने बकायदे जब इस पे पुस्तक लिखने लगा तो रिसर्च किया बकायदे, ये इसमें ट्रेनों में बैठकर बाजारों में घूमकर कि कितने लोगों ने पढ़ा है उसका आकलन किया, तो पता चला कि हम भारत के लोगों में 95% ऐसे लोग हैं जिन्होंने भगवद गीता नहीं पढ़ा है। कितना दुर्भाग्यपूर्ण विडंबना है कि यह मूल तत्व ज्ञान है और पाखंड और विवाद के कारण ये लुप्त जैसा हो गया है। हालांकि आज 5158 साल हो रहा है और यह ग्रंथ हमें छोड़कर कहीं नहीं गया है, हमारे इर्द गिर्द ही रहा है, लेकिन हमारे अंदर के मानवीय चेतना ऐसी सो गई कि यह ग्रंथ सामने सामने है लेकिन हमें देखने की हिम्मत ही नहीं होती ऐसी। और यह भारत में उपार्जित प्रभु की देन, वैश्विक संपदा है, यह पूरे विश्व के मानव समाज के लिए यह धरोहर है ये, और हम भारतवासियों की जिम्मेदारी होनी चाहिए थी पूरे विश्व में भगवद गीता के ज्ञान को फैलाया जाए, लेकिन ऐसी विडंबना है कि हम भारत के लोगों ने इसे नहीं आगे बढ़ाया, न खुद पढ़ा, न आगे बढ़ाया, न भगवद गीता के प्रति बैठकर हम चार आदमी सत्संग तो करें ऐसा भी नहीं संभव हुआ,
बैठकर न जाने कितने कितने गपशप करते रहते हैं, लेकिन 10 मिनट 15 मिनट 2 मिनट 1 मिनट कभी नहीं ऐसा देखा गया कि मानव समाज बैठकर कम से कम भगवद गीता के प्रति चर्चा तो करे। ऐसा नहीं हुआ। इसकी महत्ता को ही नहीं जान पाए लोग कि ये क्या है। इसमें से मैं कुछ अंश पढ़ के बताऊंगा कि इसमें क्या तत्व छुपा हुआ है। अभी मैं इसी प्रसंग में, तो ये वेद इतने आम फहम नहीं थे, भारी भरकम ग्रंथ होते थे। बाद में चल के जब वेदों पे रिसर्च होने लगे तो ऋषियों ने 1131 शाखाएं इसकी बढ़ा ली वेदों की। एक वेद सिर्फ ऋग्वेद दुनिया में आया था, जो अपौरुषेय ग्रंथ के रूप में ऋषियों ने उसका साक्षात्कार किया था। फिर बाद में उस पर रिसर्च होते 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 चार ग्रंथ महर्षि व्यास ने इसके कराया, चारों का ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद के नाम से चार तो किया। फिर इस पर रिसर्च होने लगे तो एक एक करके 1131 शाखाएं हो गई। सबके लिए पढ़ पाना तो मुश्किल, देख पाना भी मुश्किल। तो फिर बाद में वेदों का ही तत्व निचोड़ करके बाद के महर्षियों ने, उत्तर वैदिक काल के महर्षियों ने उपनिषद तैयार किया। उपनिषद भी 108 उपनिषद चारों वेद के बनते थे। वो भी इतने आम फहम नहीं थे कि वो भी उपनिषद पढ़ सकें। द्वापर में जब प्रभु कृष्ण धरती पर आए तो ये नन्हा सा ग्रंथ, कितना अद्भुत ग्रंथ, सारे उपनिषदों का तत्व निचोड़ कर इसमें समा दिया है। और संपूर्ण विश्व में जितने भी धर्म चल रहे हैं उन सबों का तत्व इसमें व्याप्त है। खास तौर से मेरा जो अध्ययन है इस्लाम का और सनातन धर्म का, जो भगवद गीता में वर्णन है उसका मैं उल्लेख अभी करूँगा, तो उसमें आपको देखकर हैरानी होगी कि इतना अद्भुत ग्रंथ और हम इससे कितना वंचित हैं। धिक्कार है ऐसे मानव जीवन को, ऐसा आप खुद ही कहेंगे इसमें जब मैं विश्लेषण करना शुरू करूंगा। तो इस्लाम जब अभी 1400 साल पहले दुनिया में आया और उसका मूल सिद्धांत है एक ईश्वरवाद का, उसको अरबी में तौहीद कहते हैं। और उसमें कहा इल्ला नअबदु अल्लाह, कि अल्लाह के सिवा और कोई इबादत के लायक नहीं है। अब अल्लाह पे मैं विश्लेषण इसका करता हूँ। बहुत सारे लोग समझते हैं कि ये मुसलमानों का भगवान है अल्लाह, लेकिन ध्यान दीजिए कि ये 1400 साल पहले कुरान हमें मिला है, लेकिन महर्षि पाणिनि ने ईस्वी पूर्व 2800 साल पहले अल्लाह शब्द की दो तरह से भी उत्पत्ति करी है महर्षि पाणिनि ने। तो कुरान को भी लीजिएगा तो 3300 साल, कुरान से 3300 साल पहले अल्लाह शब्द की व्युत्पत्ति महर्षि पाणिनि ने की। संस्कृत के शब्दकोश में विशेष रूप से आपको मिल जाएगा, अ से आरंभ होने वाले शब्दों को जब लीजिएगा तो अल्लाह, अम्मा, अक्का, इस तरह से जब पहुंचिएगा तो उसमें इसका विश्लेषण महर्षि पाणिनि ने की है। उसमें अल्लाह शब्द का दो तरह से व्युत्पत्ति की है वो मैं बता दूँ, क्योंकि मैं बार बार अल्लाह शब्द कहूंगा तो आपको ठेस जैसे लगेगा कि मियाँ आदमी अल्लाह अल्लाह कर रहा है। तो इस तरह से उसका मैं व्याख्या करके बता रहा हूँ। अल्लाह शब्द वैसे तो अरबी में इल अलाह, इल इलाह ऐसा बनता है अरबी में, सब के लिए पूज्य। इल अल कहते हैं, अल शब्द संस्कृत में भी और अरबी में भी संपूर्ण के लिए अर्थ होता है, तमाम के लिए अर्थ होता है अरबी में भी और संस्कृत में भी। तो तमाम लोगों के लिए पूज्य
अरबी में भी हुआ और ठीक यही बात संस्कृत में है, अल ईल आह, संस्कृत में तीन शब्दों से इसका संधि विच्छेद करिएगा, अल ईल आह। तो अल माने संपूर्ण तमाम, और ईल कहते हैं पूज्य को, संस्कृत शब्द कोश में देखिएगा कभी तो ईल कहते हैं पूज्य। आह ब्रह्म सूचक अव्यय है, अगर तो ई का लोप हो जाता है, नित्याभिकरणम सिद्ध्याभिकरणम निपातनम, ऐसा करके एक महर्षि पाणिनी ने सूत्र बनाया था कि जब सिद्धि का प्रयोग होने लग जाता है तो ई का अपने आप लोप हो जाता है, तो अल बनता है और आह ब्रह्म सूचक अव्यय जोड़ दीजिए तो अल्लाह बनता है, अल ईल आह, ऐसा करके अल्लाह बनता है। तो इस तरह से ऋग्वेद के पहले मंडल के पहले सूक्त का पहला मंत्र है अग्नि ईले पुरोहितम, ई जाके म में मिल जाता है तो उसमें अग्नि मीले पुरोहितम यज्ञस्य जातम ऋत्विजम होतारम रत्न धातमम, इस तरह का मंत्र पहला मंत्र है कि अग्नि स्वरूप, अग्नि से तात्पर्य है प्रकाश स्वरूप, क्योंकि परब्रह्म परमेश्वर निराकार है, वो अपरंपार प्रतिभा वाला है, उसका स्वरूप सिर्फ प्रकाश ही प्रकाश है और कुछ नहीं है, उसका कोई स्वरूप हमारे आप जैसे वो नहीं है। तो उस प्रकाश स्वरूप परमेश्वर की उपासना की जाए, जो पुरोहित के तरह हर प्राणी में वो मौजूद है, वह अग्नि जो सबके लिए पूज्य है उसी की पूजा की जाए, ऐसा ऋग्वेद में मंत्र आता है। अल्लाह एक शब्द हुआ, दूसरा दूसरी की उत्पत्ति है अल ला आह, अल अब यहां अल से अल्यते इति, अल अल मने पैदा करने वाला, शब्दकोश में तो मिलता है अल अल्यते इति अल, जो पैदा करने वाली है उसको अल कहते हैं, ला जोड़ जोड़ दीजिएगा तो अल्लाह हो जाता है, माँ का पर्यायवाची अल्लाह हो जाता है। तो अल्लाह अब उसमें ब्रह्म सूचक अव्यय डाल दीजिएगा आह, तब वो अल्लाह बन जाता है। अल्लाह शब्द जो है माँ के लिए प्रयोग होता है, इसीलिए भारतीय शास्त्रों में ही नहीं पूरे दुनिया में माँ जो है ईश्वर का नमूना मानी जाती है। ईश्वर कैसे हमें प्यार करता है, ईश्वर कैसे हमें भोजन कराता है, ईश्वर कैसे हमें पल पल पाल रहा है, उसका सारा प्रयोग करके माँ बताती है। ये अद्भुत सम्मेलन है ईश्वर और माँ के बीच। ईश्वर चाहता तो हमें आपको ऐसे ही कुरान शरीफ में एक जगह कहा है, इन्नमा अमरहु इजा अरादा शय्यन अय्यकूल लहु कुन फयकून, जब मैं कोई काम करने का इरादा कर लेता हूं तो कुन कह देता हूं, यानी हो जा तो वो हो जाता है, ऐसा उसका अधिकार है, ऐसा उसका सामर्थ्य है। तो ऐसा चाहता तो हमें आपको धरती पर लाने के लिए कुन कह देता और हम लोग ऐसे ही जवान जवान आदमी खड़े हो जाते, लेकिन धरती देने के लिए उसने माँ का सहारा लिया, माँ के जरिए उसने हमें धरती दिया। तो सोचिए कि माँ की महिमा कितनी बड़ी महिमा है, पूरे समाज में पूरे संपूर्ण प्राणी के बीच कितनी बड़ी महिमा है। यही नहीं, प्रभु की संपूर्ण रचना, ये संसार का कुछ भी देख लीजिए, कुछ भी देखिए आप, तो वह माँ और प्रभु का जो रॉ मटेरियल्स हैं, जैसे ये आप देख रहे हैं, तो ये एक तो प्रभु परमेश्वर की रचना और एक माँ की रचना, दोनों मिलकर
ऐसे ऐसे संपूर्ण संसार हमारे बीच है और अद्भुत सम्मिश्रण है, उसको ऋग्वेद के 10वें मंडल में नासदीय सूक्त कहते हैं, सूक्त में इसका वर्णन है। तो वो जो है जैसे रॉ मटेरियल ईश्वर का है सारा, जितने भी लकड़ी है, जितने भी चीजें हैं, जितने भी तत्व हैं, वो सारे तत्व जो हैं वो परमेश्वर की हैं, और उस तत्व का प्रयोग करके और एक स्वरूप देकर संसार को सुशोभित करने का काम कोई न कोई माई के लाल ही करता है। वो अपने से हो ही नहीं पाएगा, क्योंकि वो माँ के लालों ने ही संसार को इस तरह से सजाया है। ये पूरा पंडाल देख लीजिए, लाइट देख लीजिए, कुछ भी देख लीजिए, तो इस तरह के सम्मिश्रण से माँ का संबंध परमेश्वर से अन्योन्ययन संबंध है। इसीलिए कुरान में तो कहा है कि माँ के पांव के नीचे जन्नत है, ऐसा कहा गया है, लेकिन भारतीय शास्त्रों में कहा गया है कि ईश्वर ने जिस माँ को जरिया बनाया तुम्हें धरती देने के लिए, तो तुम धरती पर होकर माँ को जरिया बनाओ उस परमेश्वर को पाने के लिए। तो माँ की सेवा, माँ की फरमाबरदारी, माँ के देखरेख, माँ से मोहब्बत, असीम मोहब्बत पाओ, तब जाकर के तुम इस महिमा को पा सकते हो। और कभी कभी कुछ बहुत सारे ऋषि मुनियों ने तो ये भी कहा कि जब तुम ध्यान में बैठो तो तुम बचपन में जैसे नन्हा सा 2 महीने का बच्चा हो और माँ तुम्हें गोद में खिला रही है और अपने स्तनपान करा रही है और तुम्हें देख देख करके खुश हो रही है, उस स्थिति को देखते देखते अभी तक का चिंतन कर लो तुम कि तुम इस उम्र में हो, वो चिंतन करते करते प्रभु को धन्यवाद दो कि माँ की असीम मोहब्बत जो है, असीम प्रेम जो है, उस परब्रह्म परमेश्वर ने अता किया है, और उस परब्रह्म परमेश्वर की कृपा से ही माँ मुझे इस हड्डी मांस के नोथड़े के ऊपर अपना मोहब्बत न्योछावर कर रही है। इस तरह से अल्लाह शब्द जो है, अल्लाह तो एक संतान के लिए हुआ, अब अल्लाह शब्द जो है जब आह परब्रह्म परमेश्वर का द्योतक है, अव्यय शब्द है, वो अल्लाह जब जोड़ लीजिएगा तो संपूर्ण ब्रह्मांड में जितने भी प्राणी हैं, संपूर्ण ब्रह्मांड में जितने भी जीव जंतु हैं, संपूर्ण ब्रह्मांड में जितने भी पेड़ पौधे नदी झरने घास फूस जितने भी चीजें हैं, वो सब के सब प्रभु ने रचित, प्रभु द्वारा रचित हैं, और सब में ऐसे ही मोहब्बत उस परमेश्वर की है जिस तरह से माँ आपके साथ मोहब्बत करके दिखाती है। इस तरह की व्यवस्था अल्लाह के साथ जुड़ा हुआ है, और ये संपूर्ण संसार जैसा कि मैंने बताया सत और असत, सत वो चीज है कि प्रभु का जीव तत्व है जैसे हमारे अंदर है, और असत जो है या शरीर तत्व है, जो असत माने नश्वर खत्म हो जाने वाली, तो प्रलय काल तक ये संपूर्ण दिखने वाली चीजें सब के सब नष्ट हो जाएंगी, और जीव तत्व जो है वो जीव के मालिक तक जाने की चेष्टा होगी यदि उसके अच्छे कर्म होंगे तो। तो इस तरह से मां ये सत और असत के माध्यम से ये संसार की रचना हुई है। ऋग्वेद के 10वें मंडल के 129वें सूक्त का यह वर्णन है कि ना सदा सिन्नो सदा सीम तदानीम ना सीद रजो ना व्योमा परोयत न किम आवरूय कुहकस्य शर्मन नम्भा किमासी गहनम गभीरम न मृत्युरासीद अमृतम न तरही आनीत वातम स्वधया तदेकम तस्मात् धनानः परः किंचनास। ये ऋग्वेद का मंत्र है, इसमें स्वधा शब्द आता है, स्वधया कुछ भी नहीं था। महाप्रलय का पहला चित्रण ऋषि करते हैं कि कुछ भी नहीं था उन दिनों,
चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था, न व्योम था, आकाश था, न आकाश के ऊपर कुछ थे, न तो धरती थी, न तो कुछ भी नहीं था, अंधेरा अंधेरा, न सूर्य था, न चंद्र था, न रात्रि थी, न दिन था, कुछ भी नहीं था। और अपरंपार अथाह समुद्र में एक अणिमा रूप में, वैसे शास्त्रों में तो बताया है ऋषियों ने कि ये ओम के आकार के नन्हा सा अणिमा रूप में वो परब्रह्म परमेश्वर स्वयं तैर रहा था। स्वधा, स्व कहते हैं स्वयं को, खुद को, धा मने धारण किए हुए, अपनी संपूर्ण शक्ति को धारण किए हुए वह परब्रह्म परमेश्वर अणिमा रूप में वह अपरंपार समुद्र में तैर रहा था। वह स्वधा शब्द जो है संस्कृत का शब्द है, और स्व खुद को कहते हैं, धा मैंने धारण किया हुआ, वही स्वधा अवेस्ता भाषा में स्व को ख हो जाता है तो स्वधा को खदा हो गया। वही स्वधा शब्द जो है पहलवी भाषा में खुदा हो गया, जो फारसी से अरबी तक आया और दुनिया भर में प्रचलित है, और इन दोनों अल्लाह और खुदा का प्रयोग दुनिया भर में हो रहा है, लेकिन किसी को नहीं मालूम है कि इन दोनों का निकास जो इस्लाम के प्राण तत्व हैं भगवत वो वेदों से है, वेद से इन दोनों का निकास है। ये आश्चर्यजनक खोज है भारतीय समाज में। तो इस तरह से अल्लाह के लिए कहा गया कि इल्ला नअबदु वल्लाह, भगवत कुरान में कहा कि अल्लाह के सिवा कोई पूज नहीं है, क्योंकि उसके सिवा कोई है ही नहीं मालिक। संपूर्ण देवी देवता जितने भी हैं सब इसके अधीन हैं। भगवत गीता के 10वें मंडल का 121वां सूक्त है, उसमें कहा गया है, या आत्मदा बलदा यस्य विश्वे उपासते प्रशिसं यस्य देवाः यस्य छायामृतं यस्य मृत्युः कस्मै देवायाः विशाभिधेम। कहा गया है कि वही आत्मा यानी वही प्राण प्रदान करने वाला है, वही हमें पल पल पाल करके नौजवान बनाने वाला है, बूढ़ा बनाने वाला है। या आत्मदा बलदा, हमारे अंदर कुंवर शक्ति अनन्य प्रकार के कार्य करने की क्षमता दिया है। तो बलदा यस्य विश्वे, ऐसा नहीं कि सिर्फ वेद की बात है तो खाली हिंदू समाज को करे, संपूर्ण विश्व में संपूर्ण प्राणी के लिए यह चिंतन है या वर्णन है वेद में। विश्वे उपासते प्रशिसं यस्य देवाः, जितने भी देवता हैं सब के सब इसको फरमा बरदार शागिर्द की तरह इस परब्रह्म परमेश्वर का ही आदेश मानते हैं और इसी की उपासना करते हैं। तो सारे देवी देवता सब अलग हो जाते हैं और एक ही परब्रह्म परमेश्वर, क्योंकि आगे बताया जा रहा है इसका, जैसा कुरान कहता है इल्ला नअबदु वल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई उपासना के लायक नहीं है। अब क्यों नहीं है प्रश्न उठ जाता है कि क्यों ऐसे क्यों कहा जा रहा है भाई, क्यों नहीं है? तो इसका विश्लेषण जो है, इसकी व्याख्या जो है, भगवत गीता के 9वें अध्याय का 25वां श्लोक है। भगवत गीता के 9वें अध्याय का 25वां श्लोक है। यान्ति देवव्रता देवान पृथ्वीं, यान्ति देवव्रता देवान, यान्ति देवव्रता देवान पितरम, यान्ति पितिव्रता भूतानि, यान्ति भूतेज्या, यान्ति मद्याजिनोऽपि माम। ये श्लोक है, 25वां श्लोक है 9वें अध्याय का, कि अगर कोई देवताओं की उपासना करता है, जिसके साथ जिसकी संगति बनी रहेगी, जिसके साथ जिसकी मित्रता बनी रहेगी, जिसके साथ जिसकी अनन्य दोस्ती बनी रहेगी, जब उसका कहीं कोई ठिकाना नहीं रहेगा तो उसी मित्र के को तो खोजेगा ना वो। तो कहते हैं यान्ति देवव्रता देवान, जो देवताओं से दोस्ती करते हैं, देवताओं से
अपना सानिध्य बनाए रखते हैं तो वो देवलोक में जाएंगे, और कुछ लोग पितरों से अपनी दोस्ती बनाए रहते हैं, पितरों से तमाम अपने वंश मैंने अपने पूर्वजों से लेकर के आज तक के पितर लोक तक वो वर्णन करते हैं, तो पितरों की उपासना करते हैं और पितर लोक में उनका उनको शरण मिल पाता है। कुछ लोग भूत प्रेत की उपासना करते हैं, वो भूत प्रेत के लोक में चले जाते हैं। कुछ लोग जो हैं जो मेरी उपासना करते हैं, अच्छा एक बात और मैंने बताना भूल गया लगता है, भगवत गीता जो है परब्रह्म परमेश्वर की ही वाणी है ऐसा कृष्ण जी ने स्वयं ही कहा। भगवत गीता जब कुरुक्षेत्र में अर्जुन के सामने वो प्रस्तुति हुई तो बहुत सालों तक जब युधिष्ठिर गद्दी पर बैठते हैं और जब गद्दी पर बैठते हैं तो उनका एक दिन मौका देखकर अर्जुन कहते हैं, प्रभु मैं तो भगवद गीता भूल गया हूँ, कृपा करके अब की बार चुपके से मुझे सुना दीजिए, मैं अब कभी नहीं भूलूँगा। ये भीष्म पर्व के 25वें से लेकर 42 अध्याय तक 18 अध्याय भगवद गीता है, उसके आगे इसका वर्णन मिलता है भीष्म पर्व में। तो उन्होंने कृष्ण जी ने बड़ी जोर से डांटा उनको कि नूनम अश्रद्धा धानो असी दुर्मेधो यसी पांडव परम ही ब्रह्मा कथितम योग युक्ते न तन मया, मुझ में स्वयं परब्रह्म परमेश्वर योग युक्त हो करके वह भगवद गीता सुनाया है तो मैं अब तुमको कहां से सुना दूं। ये आश्चर्यजनक बात है। और चौथे अध्याय 9वें अध्याय के 11वां श्लोक में प्रभु स्वयं ही कहते हैं कि अजानंतो मामेव मानुषी रूपम मदाश्रया परम भावम अजानंतो मम भूत महेश्वरम, कि ये मूर्ख लोग ये मूढ़ लोग मुझे मनुष्य ही समझते हैं, मैं मनुष्यों से दोस्ती करने के लिए मनुष्य का आश्रय लिया, मनुष्य के शरीर का आश्रय लिया, उनका सहारा लिया, तो सारे मनुष्य हमको मनुष्य ही समझ रहे हैं, जबकि मैं संपूर्ण ब्रह्मांड का मम भूत महेश्वरम महाईश्वर हूँ। इसके बाद भी हमारी इतनी बड़ी महिमा, इतना बड़ा साम्राज्य, इतनी बड़ी दुनिया, इतना बड़ा ब्रह्मांड, इतना बड़े बड़े आसमान में ग्रह, धरती पर न जाने कितने तल तलातल भूतल महीतल जितने भी नीचे लोग हैं, वो सब की सब रचना मैंने की है, सबको पल पल मैं पाल रहा हूं, तब भी यह मम भूत महेश्वरम मुझ महाईश्वर परमेश्वर को मनुष्य ही लोग समझ रहते हैं। और फिर जब मन में आता है जय हो बंसी वाले की काके, अरे उस बंसी वाले को मैंने सहारा लिया तो तुमको चाहिए कि उसी बंसी वाले का सहारा लेकर मुझ तक पहुंचने का प्रयास होना चाहिए था, तुम वहीं तक सीमित रह गए, यह तुम्हारा दुर्भाग्यपूर्ण जीवन है। ये प्रभु का फटकार है एक तरह से मानव समाज के लिए। तो वो जो है आगे कहते हैं कि मद्याप जिनोति माम, कि जो मेरी उपासना करता है वो मेरे लोक में जाता है, और जो मेरे लोक में जाता है उसकी महिमा अपरंपार है, क्योंकि मैं स्वयं अपरंपार हूँ। जब मेरे सन्निकट वह हो जाता है, मुझसे जब वो दोस्ती कर लेता है, मेरी मित्रता वह स्वीकार कर लेता है, मेरे अनुकूल जब आचरण करता है, तो निश्चित रूप से वह मेरे धाम में जाता है। और न तत् भास्यते सूर्यो, वहाँ सूर्य उदय नहीं होता है, न शशांको न पावका, वहाँ न शशांक ये चंद्रमा उदित होता है, न तो अग्नि प्रकाश ये लाइट बत्ती कुछ होती है। तत्र गत्वा न निवर्तन्ते तद्धामा परमो मम, वहाँ जाकर वो उसका पुनरागमन होता ही नहीं,
वही परम धाम मेरा है, तमेव भाषा प्रतिभाति सर्वम, उसी के उसी परब्रह्म प्रकाश परमेश्वर के प्रकाश से ये सारे प्रकाश, तमेव भाषा, भास कहते हैं प्रकाश को, तमेव भाषा प्रविशत प्रविशति सर्वम, तो उसी वही प्रकाश जो है सब में प्रवेश करके सब जगह प्रकाशित कर रहा है, लेकिन मानव जीवन पाखंड और विवाद के कारण इस पर चिंतन ही नहीं करता, जिससे कि उसकी दोस्ती उस परब्रह्म परमेश्वर से बनने का प्रयास हो, ऐसा वह प्रयास ही नहीं करता। आगे बताता है, आगे मैं बताता हूं कि तब वो कहता है, इस्लाम में जो है बात आती है कि वो एक ही परब्रह्म परमेश्वर को, चाहे अल्लाह कहे, चाहे खुदा कहे, चाहे कुछ भी नाम ले ले, दुनिया में अनेक भाषाएं हैं, अनेक भाषाओं में तरह तरह के अपने अपने नाम हैं, कुछ भी नाम ले लें, लेकिन उसी एक परम तत्व पर अपना पक्का विश्वास रखता है कि उसके अतिरिक्त मेरा कोई है ही नहीं, इसलिए उसको पूरा विश्वास है कि तत्र गत्वा न निवर्तन्ते तद्धामा परमो मम। किसी भी मुस्लिम समाज से पूछिएगा तो वो बताता है कि हम लोगों के यहाँ आवागमन का चिंतन है ही नहीं, क्योंकि उसका अकाट्य विश्वास है कि वो परम तत्व से अपने आप को जोड़ कर रख रहा है, इसलिए हमारा पुनर्जन्म या आवागमन संभव ही नहीं है, ऐसा उसको पक्का विश्वास है, क्योंकि ये भगवद गीता का उल्लेख है, उसका अपना उल्लेख नहीं है, कुरान का उल्लेख नहीं है, ये भगवद गीता का उल्लेख है। आगे भी भगवद गीता के 8वें अध्याय में कहते हैं कि ओम इति अक्षर ब्रह्म व्याहरण मां मनुस्मरण सप्रयाति मद भावम जाति नास्ति अत्र संशया, कि ओम एक अक्षर ओम का सिर्फ वह अनुकरण कर ले और खाते पीते सोते उठते बैठते चलते फिरते कुछ भी कर रहा है, ये कपड़े में हाथ भी लगाया तो ओम, ये बोल भी रहा तो ओम, कुछ भी कर रहा है तो उससे सानिध्य बनने का प्रयास करे, उसका मित्र बनने का प्रयास करे, पानी पीना है तो ओम, क्योंकि ये पानी उस अपरंपार परमेश्वर की सबसे प्रतिष्ठित रचना है, तो उसका नाम लेके पियो भाई, ऐसा नहीं पी जाओ तो इससे वह अनन्य प्रसन्न होता है और आपको अपना मित्र बनाने के लिए वो खुद ही दौड़ता है, ऐसा नहीं कि आप खड़े रहें, आपके पीछे वो खुद ही दौड़ेगा। वो कहा गया है ये यथा माम प्रपद्यन्ते, भगवद गीता के 4वें अध्याय में ये बात आती है, ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम, जो मुझे जरा भी याद करता है तो मैं उसी तरह से उसका भजन करता हूँ। अय क्या परमात्मा का, देखिए उसका उद्गार देखिए, उसका मोहब्बत देखिए, कि मनुष्य जरा बराबर भी हमारी चेतना अपनी चेतना में हमारा नाम लेता है तो मैं उसका भजन करने लग जाता हूँ। ऐसा अद्भुत प्रेम, जो अगाढ़ प्रेम फैला रहा है, चारों तरफ फैलाया हुआ है, और मानव जो है कैसे भटका हुआ है, भगवद गीता के ही 7वें अध्याय में 18वां-19वां श्लोक है, कामई तैस तै हृदय ज्ञाना प्रपद्यन्ते अन्य देवता, अपनी अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए नाना प्रकार के जी तोड़ मेहनत करे जा रहा है और नाना प्रकार के तरह तरह के देवी देवताओं का सुमिरन कर रहा है, नाना प्रकार के देवी देवताओं का चढ़ावा चढ़ा रहा है, जहाँ 10 रुपया में काम चल रहा है वहाँ 10 लाख रुपया चढ़ा दे रहा है होड़ में, कि हमसे ज़्यादा आगे ना कुछ बढ़ने पाए, इस तरह से उसको भूल ही गया है कि हमारा वास्तविक मालिक कौन है, हमारा वास्तविक पालनहार कौन है, हमारा वास्तविक देनहार कौन है, वो बिल्कुल भूल गया है। ये भी लीला, प्रभु की लीला ऐसी है कि एक तरफ तो अपनी सारी दुनिया इतना मनोरम छटा दुनिया का फैला दिया और दूसरी तरफ अपना अकेले खड़ा है, ऐसा तो दुनिया के 99% लोग जो है दुनिया कमाने में लगे हुए हैं और उस परमेश्वर की तरफ कोई ध्यान ही नहीं दे रहा है, जिसकी यह दुनिया है, अरे भाई उस दुनिया के मालिक को पटा लीजिए तो दोनों हाथ लड्डू है, दुनिया भी आपका है और मालिक भी आपका है,
जब मालिक से दोस्ती हो गई तो दुनिया तो आपकी है। अब दुनिया जब यह लोग भी आपका हो गया और परलोक भी आपका हो गया तो दोनों हाथ में लड्डू का, चारों तरफ लड्डू आपका है। तो ऐसी चेतना जागृत मानव समाज में नहीं देखने को मिलती है। इसी तरह से हम सज्जन समाज को चाहिए कि जगह जगह भगवद गीता का सत्संग किया जाए, प्रभु की चर्चा की जाए, और इस तरह से जब इसका चिंतन हो तब जाकर के हम कुछ समाज को दे सकेंगे, और नहीं तो हमारा जीवन ठीक वैसे ही निरर्थक जीवन व्यतीत होकर चला जाएगा। जैसा कि गरुड़ पुराण में धर्मखंड में बताया गया है कि पश्यन्नेवा मृत्युवग्रम धर्मम ये न चरे नरः अजागलस्तनस्यैव तस्य धर्म तस्य जन्म निरर्थकम्। कि सामने हमें पता है कि मृत्यु शाश्वत है, सबको मरना है, जातस्य ध्रुवो मृत्यु निश्चित रूप से मरना है, तो भाई सामने मृत्यु देख करके भी आप धर्म का काम नहीं कर रहे हैं तो धर्म क्या है? धर्म ये नहीं है कि हम जाके धूप अगरबत्ती अपने प्रभु को अर्पण कराए, धर्म ये नहीं कि पांच वक्त नमाज श्रद्धा में सर पटक रहे हैं, यही धर्म नहीं है। ऐसा सिद्धांत धारित इति धर्म, उस सिद्धांत को धारण किया जाए जिससे जिस सिद्धांत से सबका लाभ हो, सबका जीवन सुखमय हो, इस लोक में भी और परलोक में भी ऐसा वातावरण बनाने का जो सिद्धांत हो वह धर्म कहलाता है। यह धर्म नहीं कहलाता है कि नहा धो के सुबह सुबह गए मंदिर में घंटी बजाए और अपना जय राम श्री राम करके चले आए, या कोई मियाँ भाई फजर के वक्त नमाज पढ़ लिए, ये ही इतने तक धर्म के, ये तो धर्म का दरवाजा है। यह तो धर्म में प्रवेश करने के लिए आपका बृहद भावना जागृत होना चाहिए कि हम प्रत्येक मनुष्य तक प्रभु की महिमा को बताएं, प्रभु की ओर उसको आकर्षित करें, प्रभु की ओर उसको बुलाएं और उस परम तत्व से उसकी मित्रता बढ़वाएं, यह प्रयास होना चाहिए। भगवद गीता में और कुरान शरीफ में दोनों में एक जैसी बातें कही गई हैं। यो माम परमम गुह्यम, भगवद गीता के 18वें अध्याय में प्रभु ने कहा कि यो माम परमम गुह्यम मद भक्तेषु अभिधास्यति, तो जो लोग मेरे इस परम गुह्य योग के वचन के, मित्रता के वचन को, दोस्ती के वचन को, योग मने जोड़ के वचन को हमारे भक्तों में बता देता है तो भक्ति मयीं पराम कृत्वा मयिवे शक्य संशया, कि वो निश्चित रूप से मेरे ही सन्निकट आएगा, इसमें कोई संशय की बात नहीं है। आगे कहते हैं प्रभु, न च तस्मान मनुष्येषु कश्चिन मे प्रियकृतमा, उसके जैसा प्रिय काम करने वाला इस धरती पर कोई होगा ही नहीं, कोई है ही नहीं। और न च तस्मान भविष्येषु, न च तस्मान मनुष्येषु कश्चिन मे प्रियकृतमा भविता, न च मे तस्मान अन्य प्रियतरो भुवि, और न तो इस धरती पर कोई होगा। कितना बड़ा ऑफर कर रहा है परमेश्वर इस लोक के लिए भी और परलोक के लिए भी, कितना बड़ा ऑफर कर रहा है वह अपरंपार ब्रह्मांड का मालिक कर रहा है, लेकिन हम जो हैं अपने इच्छाओं के पूर्ति के लिए, अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए, जो भगवद गीता में आगे कहा गया है कि ये जो फल मिलना है वो भवेत्यल्प मेधसाम, कोई भी हम जैसे मान लीजिए गाड़ी खरीदने के लिए बड़ी चीजें लगाए हुए हैं कि यार ये वाली गाड़ी मुझे खरीदना है, चाहे भले करोड़ों का मिले, चाहे घर बेचना पड़े, चाहे बीवी का जेवर बेचना पड़े, चाहे खेत बेचना पड़े, चाहे कुछ भी करना पड़े, चाहे चोरी डकैती पड़ना पड़े, घूस लेना पड़े, तमाम कुकर्म करना पड़े, लेकिन वो गाड़ी मुझे लेना है। ऐसी उसकी चेतना जब बैठ गई है तो उसको कहाँ के माँ बाप भाई बहन बीवी बच्चे कहाँ दुखेंगे, वो गाड़ी गाड़ी ही चारों तरफ उसको नजर आएगा।
और फिर उसी के चक्कर में वो पड़ा रह जाएगा और अंत में कहते हैं तस्मात तद भवेत अल्प मेधशाम, वो अंत बंतु फलम, अंत में जो उसका फल क्या मिलने वाला है अल्प काल के लिए ही मिलना है। हो सकता है कि आप गाड़ी खरीदे और छू भी ना पाए और आप वहां बुला लिए गए तो क्या कर लेंगे भाई, सारा जीवन तो आपने उस गाड़ी को खरीदने के लिए लगाया। और आप अल्प मेधशाम अल्प काल में वह छू भी नहीं सका और उसका प्राण पके रूप बुला लिया गया तो क्या बिगाड़ लेंगे उसका, उस परमेश्वर का भाई। तो इसलिए प्रभु का कहता है कि यांति देव या जो जो देवताओं की योजना बनाते हैं वो देव लोक में ही अपना फंसे रहते हैं। और मत भक्ता यांति माम मामता, कि वो मेरा भक्त जो है उसको भरोसा है मेरे ऊपर, तो जब मुझको आगे रखकर वह गाड़ी खरीदने का प्रयास किया है तो मैं गाड़ी का थोड़ा सुख तो ले दूं। ये वो खुद ही प्यारा है, खुद ही मोहब्बत करने वाला है, खुद ही उसके पास अपरंपार प्रेम है, तो उसको अपना बनाइए। तो इसलिए कुरान कहता है कि इल्ला नअबुदु वल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। भगवत गीता बताता है कि ये प्रमाण है या व्यवस्था है जिससे कि उससे प्रेम करने में क्या लाभ है और उससे बिछुड़ जाने में क्या नुकसान है, ऐसा भगवत गीता बताता है। हमारे संगति में रहे हैं, ये भगवत गीता ने इसका रास्ता बताया है कि ये कैसे कैसे किस किस पद्धति से किस आचरण से किस साधना से किस अनन्य भक्ति से वो मुझ तक प्रयास पा लेता है। ये भगवत गीता के दूसरे अध्याय में, ये जब अभी पूरे दुनिया भर में मुस्लिम समाज के लोग रोजा रहे हैं, जैसे कुरान शरीफ के दूसरे अध्याय या दूसरा सूरह कह लीजिए, सूरह बकरा में आता है या अय्युहल लजीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि ए ईश्वर पर आस्था और विश्वास रखने वाले लोगों, तुम्हारे लिए निराहार रहना अनिवार्य किया जा रहा है जैसा कि पहले के लोगों पर अनिवार्य किया गया था। वो पहले के लोगों तक अनिवार्य किया गया था ताकि तुम संयमी, मानवीय संयम तुम्हारे अंदर जागृत हो, इस तरह से उन निराहार की प्रक्रिया उसमें बताई गई है। इतना कहके कुरान चुप हो गया है और कुरान सिर्फ इतना इशारा कर दिया गया कि पहले के लोग जैसे अनिवार्य उनके लिए किया गया था वैसे ही किया गया है। दूसरे भगवत गीता के दूसरे अध्याय का 59 श्लोक से 72 श्लोक तक चले जाइएगा तो आप पाइएगा कि उसी निराहार के माध्यम से ऐसे महिमावान महान विभूतियों को, अनंत लोगों को इस धरती ने पैदा किया है, उसी पद्धति से आगे बढ़े हैं। वो भगवत गीता के दूसरे अध्याय, जैसे विषया विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिना रसवर्जम रसोपस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते यत तो यपि कौन्तेय पुरुषस्य विपस्थितः इंद्रियाणि प्रमाथेने हरन्ति प्रथमं मनः धायतो विषयान् पुंसा संगस्तेषु उपजायते संगात जायते कामः कामात् क्रोधो विजायते। तो इस तरह से आप आखिर में जब जाइएगा तेषां ग्रामी स्थितं पार्थ, 72वां श्लोक है, तेषां ब्राह्मी स्थितं पार्थ नैनाम प्राप्य विमुह्यति न मामेभ्य अव्ययम, ऐसा करके कि मुझ अव्यय को, यहां तक कि उसकी चेतना इस तरह से जागृत हुई है अपने अनन्य भक्ति की साधना में, इससे जागृत हुई है कि परब्रह्म परमेश्वर भी भेष बदल करके उसमें सामने खड़ा हो जाए तो उसको भी नकार देगा, क्योंकि उसकी चेतना परम अखंड मंडलाकार परम तत्व की ओर लगा हुआ है,
वो ब्राह्मी स्वरूप उसको देखना चाहता है, तो आगे प्रभु कहते हैं कि ते ब्राह्मी ऋष्यति, ऐसा है कि वो ब्रह्म लोक में ही जाएगा और वो उससे उसके मुंह से वह परम तत्व परम ब्रह्म परमेश्वर स्वयं बोलता है, जैसे कृष्ण के मुंह से भगवत गीता परम ब्रह्म परमेश्वर स्वयं बोले हैं, ऐसे महापुरुषों के मुंह से स्वयं परम ब्रह्म परमेश्वर जब अन्योन्यन संबंध हो जाता है उस परम ब्रह्म परमेश्वर से और साधक से, जब अन्योन्यन संबंध होता है तो उसका ही हाथ वह, क्योंकि वो निराकार है, उसी परम वह परम तत्व अपने परम भक्ति भक्त का हाथ प्रयोग करता है, मुंह प्रयोग करता है, आंख प्रयोग करता है। इसी बात को 9वें अध्याय के 11वां श्लोक में कहते हैं कि अभिजानन तुमाम मूढ़ा मानुषीं तनुमाश्रितम्, ये मूढ़ लोग मुझे नहीं जान रहे हैं, मैंने तो मनुष्य से दोस्ती करने के लिए मनुष्य का आश्रय लिया और मुझ परम तत्व को वो मनुष्य ही समझ रहा है, ऐसे ही तत्व परम तत्व के संगति में परब्रह्म स्वयं परमेश्वर स्वयं मनुष्यों से दोस्ती करने के लिए, मनुष्यों को शागिर्द बनाने के लिए, मनुष्यों के प्रत्येक समस्याओं के समाधान के लिए वो स्वयं अपने परम भक्तों के अपने परम साधकों के माध्यम से वह स्वयं आ जाता है और ऐसे महाविभूतियों को सदा प्रणम्य रखे, जब भी रहें जहाँ भी रहें इसी में से अनन्य हुए हैं, जैसा कि भगवद गीता में भगवान कृष्ण कहते हैं कि यद यदाचरति श्रेष्ठ तद तद देवेतरो जनम स यत प्रमाणम कुरुते लोकस्तद अनुवर्तते, या श्रेष्ठ पुरुष या महानतम महिमा संपन्न पुरुष जो जो आचरण करते हैं सब उनके शागिर्द उनके सानिध्य में रहने वाले लोग वही आचरण करते हैं, और जो ये प्रमाण छोड़ गए हैं उसी प्रमाण की निरंतरता बनाए हुए हैं ताकि वह परम तत्व से कभी बिछुड़ने ना पाए। इसी के साथ मैं मेरे ख्याल से हो गया है, मैं आप सबों को पुनः सलाम करता हूँ, फिर कभी ईश्वर ने चाहते जो लेक्चर आज सुना ये बहुत ही उच्च कोटि की एक चीज़ है, इसलिए हम सवाल जवाब आज नहीं करने देंगे। जो कुछ डॉक्टर खान साहब ने कहा है वो सोचने की बात है, मनन चिंतन की बात है। आप लोग सब घरों में बैठेंगे, बातचीत करेंगे फैमिलीज में, क्या इन्होंने कहा, बेसिक दो तीन बातें हैं कि विश्व भर में जो भी ज्ञान है जिस भी धर्म के अंदर हो उसका स्रोत क्या है, वेद। दूसरी बात जो उन्होंने बड़े व्याख्यान दिए हैं, उन्होंने एग्जाम्पल दिए हैं कि कुरान की टीचिंग, कुरान शरीफ की टीचिंग जो है वो गीता की टीचिंग से मुख्तलिफ नहीं है, उनमें बहुत कॉमन चीज़ें हैं। तो ये सोचने की बात है, दुनिया में एक लड़ाई झगड़े होते हैं धर्म के नाम पर, वो बिल्कुल गलत तरीके हैं। अगर इनका जो थिंकिंग है, इन्होंने बहुत सी किताबें लिखी हैं, मैं वो मंगवा कर यहाँ रखने वाला हूँ ताकि हमारे लोग पढ़ें देखें और कुछ हम उनको डिस्ट्रीब्यूट बांटेंगे जो लोग यहाँ आते हैं हमारे पास। जो कुछ आज उन्होंने कहा इसको सोचिए और इसका प्रचार कीजिए अपने सर्कल्स में। आप दर मैं और रिक्वेस्ट रसकुद्रा साहब टू प्लीज फेलिसिटेट प्रोफेसर शास्त्री साहब। Gratitude to Professor
deep consciousness for such a lucid talk with in-depth analysis of both Bhagavad Gita as well as Quran. As Bhagwan said, streams are many, goal is one. In different eras, divine has produced wisdom in different forms. And I think the essence of Professor Saab's talk today, he was sharing with us earlier over a cup of tea in terms of the timeline of when Bhagavad Gita came on earth and how divine sent Bhagavad Gita to earth. And then some 3,300 years later, how Quran was sent to earth. So at different eras and at different times, at different yugas, he was mentioning that Bhagavad Gita came to us, that Upadesh came to us in the Dwapar Yuga, and the Quran came to us in the Kali Yuga. So in different yugas, different divine has sent different messages, but the srot is one. So if you listen, if you had listened to his talk very carefully, what he meant to say was that in an era when Bhagavad Gita came on earth, the fundamental principles were enunciated there. And 3,300 years later, when Quran came, those principles came as commands, as written in Bhagavad Gita. Am I correct, sir? If I... So that was not, but the base of those commands in our holy Quran is based way back in Bhagavad Gita. On behalf of the management committee of the Sathya Sai International Center and on behalf of all of you here who are present, my extreme gratitude to you. Madam, thank you very much for coming and being part of us. Professor Saab's two daughters have joined us as well. A very, very warm welcome and thank you to both of you as well. Please put your hands together.